एकदम से इंटरेस्टिंग लग रहा है ना। ये है फोम वॉश। हे गाइस व्हाट्स अप, कैसे हो आप लोग एंड वेलकम बैक टू द चैनल। आज मैं आप लोगों को एक यूनिक जगह पे लेके जाने वाला हूँ जहाँ पे आप अपने बाइक का सर्विस करवा सकते हो। एंड जब तक अपना बाइक सर्विस होता है तब तक बैठे बैठे बोर होने से बेटर आप थोड़ा सा अपना इंजॉयमेंट वहाँ पे कर सकते हो। तो ज़्यादा टाइम वेट नहीं करते हैं, चलिए स्टार्ट करते हैं अपना व्लॉग। सो गाइस एज यू कैन सी हम लोग अभी आ चुके हैं बहुत ही नज़दीक, जहाँ पे हम लोग को जाना है अपने ओलिविया के साथ। एक्चुअली चीज़ ऐसा था कि बारिश की वजह से ओलिविया का हालत बहुत बेकार हो गया था। इवन मैं उसको हर हफ्ते धो रहा था, बट स्टिल लाइक जो बारिश की वजह से कीचड़ होता है एंड जो कीचड़ एक बार आपके इंजन को और आपके बाइक को लग जाता है, सो उसको निकालना हाथ से बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है। तो मैंने सोचा कि चलो जाते हैं एक बार इसको, मतलब मैं सोचा कि बारिश ख़त्म होगा वैसे ही मैं इसको प्रेशर वॉश करवा लूँगा। एंड प्रेशर वॉश करवाते का मैं सोच ही रहा था, तो अपने एक सब्सक्राइबर ने जस्ट मुझे बोल दिया कि उनका एक नया ऐसा कुछ तो सिस्टम है जो ओपन हुआ है। तो मैंने सोचा कि चलिए साथ में दोनों चीज़ें क्यों नहीं कर लेते। तो एक बार वहाँ पे जाके अपने बाइक को वॉश भी करवा लेते हैं, थोड़ा बहुत सर्विसिंग वाला चीज़ है वो भी करवा लेते हैं, लाइक चेन ल्यूब एंड अदर थिंग्स। एंड साथ में लाइक ये भी हो जाएगा कि अपना एक व्लॉग भी बन जाएगा कि एक उसका जो नया जगह है वो इंटरेस्टिंग जगह है। सो मैंने बोला चलो दोनों काम साथ में निपटा डालते हैं। सो इसीलिए अभी हम लोग जा रहे हैं लाइक उनके शॉप में, उनके सर्विस सेंटर में। यहाँ से वो ज़्यादा दूर नहीं है, बट मुझे यहाँ पे पहले मैप में देखना पड़ेगा। मेरे घर से कुछ ऑलमोस्ट 6 किलोमीटर के डिस्टेंस पे था, एंड अभी यहाँ से कितना दूर है वो तो देखना पड़ेगा। मैंने लोकेशन डाल दिया है अपने गूगल मैप पे। यहाँ से कुछ 6 मिनट बता रहा है, 2 किलोमीटर के आसपास, ज़्यादा दूर नहीं है। एंड धूप बहुत ही ज़्यादा है, अक्टूबर हीट यू नो, तो अभी ठंडी का सीज़न भी चालू हो जाएगा, बट तब तक के लिए ये गर्मी बर्दाश्त करना पड़ेगा। एंड ये गर्मी बहुत ही ज़्यादा है। वैसे बहुत टाइम बाद मैं ये हाईवे पे आया हूँ, ऑलमोस्ट पकड़ लो कि 2 महीने के आसपास हो गया। इस जगह पर मैं पहले कभी आया नहीं हूँ, और गूगल मैप बता रहा है कि यहीं कहीं पे है, अपने को बस यू टर्न मार के आना पड़ेगा। ये रहा सामने बाइकर्स कैफ़े। सो यहाँ पे तो कोई यू टर्न नहीं है। अरे यार कभी कभी गूगल मैप सही होता है ना तो बहुत बुरा लगता है, पता है। Oh, okay, so we are here. Bikers Cafe, Rats. गाइस अभी हम लोग यहाँ पे पहुँच चुके हैं, जो आप लोगों ने ऑलरेडी देखा। और अपना डोमिनार जा चुका है अंदर सर्विस करने के लिए, एक्चुअली वॉश करने के लिए और चेन लूप करने के लिए मैंने दिया है। सर्विसिंग तो ऑलरेडी मैंने पहले से करवा के रखा था। अभी मैं आप लोगों को यहाँ पे क्या क्या चीज़ें होती है एंड बाकी का कैफ़े के अंदर क्या क्या चीज़ें मिलता है आप लोगों को बता देता हूँ। सो लेट्स जस्ट गो इनसाइड।
वाह, इट्स रियली चिल्ड। एंड एक चीज़ सबसे अच्छा मुझे लगा कि आप यहाँ पर बैठे बैठे आराम से देख सकते हो कि आपके बाइक के साथ क्या क्या हो रहा है, वॉश हो रहा है, सर्विस हो रहा है, एवरीथिंग। एंड जब तक आपका बाइक सर्विस हो रहा है तब तक यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं करने के लिए। सो लाइक यहाँ पे अगर आप लोग देख पा रहे हो तो कैफ़े है, सेल्फ सर्विस है, आपको जो चाहिए वो ले सकते हो। प्राइस लिस्ट यहाँ पे ऑलरेडी लगा के रखा है। सो व्हाटएवर जो भी आपको चाहिए आप इजीली ले सकते हो। साथ में यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा राइडिंग गियर्स है जो अगर आप लोगों को तब तक के लिए चेकआउट करना है तो यू कैन गो फॉर इट, यू कैन डू इट। एंड होल्ड इज़ गोल्ड। तो यहाँ पे कुछ बाइक्स रखी है, सो अगर आप लोगों को देखनी है। इवन यहाँ पे अगर आप लोगों को कुछ जैसे इंजन ऑयल है या फिर कुछ स्पेसिफिक पार्ट्स है अगर आप लोगों को लेने हैं तो आप यहाँ से इजीली ले सकते हो। अब तक तो मैंने बहुत बार बाइक का सर्विस करवाया है, बट ये तरीके का एक्सपीरियंस लाइक मैं फ़र्स्ट टाइम देख रहा हूँ। मैं यहाँ पे बैठा हूँ एंड एंजॉय कर रहा हूँ कॉफ़ी के साथ बिस्कुट, और साथ में वहाँ पे मेरा बाइक का वॉश हो रहा है, आप लोग अगर देख सकते हो तो। सो इट्स रियली इंटरेस्टिंग, इट्स रियली अमेजिंग। एंड मैं यही बोलूँगा कि आप लोगों को भी लाइक ऐसा बाइक का सर्विस या वॉश करवाना है, डेफिनेटली यू कैन विज़िट हियर। एकदम से इंटरेस्टिंग लग रहा है ना। ये है फोम वॉश जो मैंने चूज़ किया था, एंड अभी बाइक पूरा एकदम से वाइट लग रहा है एंड इट्स रियली इंटरेस्टिंग। फाइनली सब हो चुका है एंड हियर वी आर। सो कैसा लग रहा है ओलिविया? क्या मज़ा आ गया? मुझे भी देख के मज़ा आया। एंड यहाँ पे जैसे आप लोग देख रहे हो बहुत अच्छे तरीके से वॉश किया है, पूरा सब जो गंदा चीज़ था वो क्लीन किया। एक्चुअली हम लोग जब नॉर्मल वॉशिंग के लिए देते हैं तो वो लोग भी अच्छा ही करते हैं, बट सीन ये है कि जितना ये लोगों ने सही तरीके से किया उतना वहाँ पे नहीं किया जाता है। और वहाँ पे लाइक बहुत ज़्यादा रश भी होता है, जैसे आप लोगों ने देखा यहाँ पे रश नहीं था एंड सही तरीके से वॉश हो गया। ये बहुत ही ज़्यादा सही चीज़ रहा, क्योंकि क्या होता है ना कि कभी कभी वो लोग घाई में बहुत बोलते हैं ना कि अंदर से कचरा नहीं निकालते, नॉर्मल सिर्फ पानी मार के छोड़ देते हैं। बट यहाँ पे प्रॉपर तरीके से वॉश किया, इवन फोम वॉश। तो आप लोगों को लाइक वॉशिंग करना रहेगा, सर्विसिंग करना रहेगा, सो आप लोग यहाँ पे आ सकते हो। प्राइजेस मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगा, या फिर आप लोग यहाँ पे आने के बाद भी चेक कर सकते हो अपने हिसाब से। आप अगर आपके पास लाइक ऐसा कोई प्रीमियम बाइक है सो डेफिनेटली यू कैन कम हियर, क्योंकि एक चीज़ अपने राइडर के हिसाब से ये होता है कि ये प्रीमियम बाइक्स का सर्विसिंग करवाने जाएंगे तो सही से होगा कि नहीं होगा, पार्ट्स अवेलेबल है कि नहीं है, एंड फिर लाइक आगे कुछ सही तरीके से नहीं हुआ तो प्रॉब्लम हो सकता है। तो इसीलिए लाइक आप ऐसे जगह पे आ सकते हो जहाँ पे जो कि ट्रस्टेड है एंड वहाँ पे आप लोगों का सब चीज़ सही तरीके से हो जाएगा। सो यू कैन अंडरस्टैंड राइट। एंड बाकी का चीज़ मैं अभी आप लोगों को यहाँ पे गराज भी बता देता हूँ। तो अगर आप लोगों को लाइक डायरेक्टली सर्विस करवाना है तो आप डायरेक्ट गराज पे भी जा सकते हो। गराज यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं है, बस ओनली 5 मिनट्स डिस्टेंस पे है। और साथ में मैं एक और चीज़ आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूँ कि लाइक इनका टूरिंग क्लब भी है। अगर आप थाने में रहते हो, मुंबई में रहते हो, कहीं पर भी, एंड अगर आप लोगों को लाइक कभी टूरिंग पे जाना रहेगा सो डेफिनेटली आप लोग इनको फॉलो कर सकते हो इंस्टाग्राम पे। वहाँ पे आप लोगों को अपडेट्स मिल जाएंगे और लाइक इनके प्लान्स बनते रहते हैं। आप लोगों को ज्वाइन करना है तो आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हो। सो जैसे मैंने बोला 5 मिनट के डिस्टेंस पे है ये वर्कशॉप। सो यहाँ पे बाइक का सर्विसिंग होता है, राइट दर्शन? यहाँ पे सर्विस होता है। यहाँ पे ये हमारा वर्कशॉप है। हाँ, यहाँ पे टॉप ऑफ द लाइन जो भी इक्विपमेंट लगता है हाँ, कुछ है। सो अभी आपका डोमिनार एग्जांपल पकड़ेंगे, हाँ, उसका टायर पे रखोगे। सपोज फ्रंट का कुछ काम है, फ्रंट टायर उठाना है
ये उसका फ्रंट पैडल। अच्छा, ये आपके टी में बैठता है अंदर, बराबर। यू लिफ्ट इट अप, ओके से यू वांट टू चेंज योर टायर, ओके। फ्रंट पैडल जरूरी है उसके। वो भी नहीं होता है, कोई गाड़ी में वो बैठता नहीं, हाँ, इसमें ये बैठता है। ओके। ये अपना फ्रंट जो फोक्स है, फोक्स में बैठता है ऊपर। ये भी नहीं बैठा, यहाँ पे स्ट्रैप लगता है, ऐसे स्ट्रैप्स लगाते हैं, ऐसे स्ट्रैप। अच्छा, स्ट्रैप से उसको उठा सकते हैं। तो आरली वगैरह आ गया, उसका फ्रंट उठाना है, तो लटका के देते हैं। सही है, इट्स गुड। All these are power tools, power equipments, blower हो गया। एकदम भाई चालू है? हाँ चालू है, हाँ वो भी चालू है। अच्छा, तो सारे प्रोफेशनल इक्विपमेंट्स। यहाँ पे नहीं होता। तो करके खोलने का काम। so, आप लोग मतलब कौन से बाइक का सर्विस करते हो? All bikes from आज तो सुबह स्कूटर आया था, वो स्कूटर जो कवर करके रखा है, हाँ, उसका सर्विस होती है। अच्छा। और KTM सर्विस हुआ, लाइक प्रीमियम बाइक्स का? ऐसे भी करते हैं हम लोग। ओके, Kawasaki, Triumph, जो भी बाइक वहाँ पे भी करते थे। By the way, this is निजाम। हाय। इनका एक गराज का चेन था। हाँ, है अभी। अच्छा, एस परफॉर्मेंस। ओके, If you see on a board, हाँ, it's Rats Bikers Cafe workshop powered by Ace Performance. ओके, He's overlooking all the servicing jobs that we have here. ओके, दैट्स नाइस। उसका गैरेज भी है चेराई में। अच्छा, दैट्स इट फॉर द वीडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ डू लाइक एंड सब्सक्राइब टू आवर चैनल। एंड अगर आप लोगों को सर्विस करवाना रहेगा सो डेफिनेटली यू कैन कम हियर। बाय बाय।